कोई कैसे उन्हें ये समझाए, सजनिया के मन में अभी इनकार है। जाने बलमा घोड़े पे क्यों सवार है, जाने बलमा घोड़े पे क्यों सवार है। धीरे धीरे जतन करने से दुल्हनिया के खुलते हृदय के द्वार है। जाने बलमा घोड़े पे क्यों सवार है, जाने बलमा घोड़े पे क्यों